हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। और ब्लॉगर साहिबा, क्या हाल चाल? सुबह सुबह एडिटिंग। क्योंकि मुझे पता कि लेट होगा तो फिर काफ़ी लेट हो जाता है, तो इसलिए सोचा बैठ जाती हूँ, ट्राई करती हूँ, फिर ज़्यादा लेट नहीं करनी चाहिए वैसे, इसलिए। तो सुबह सुबह हम तैयार हो गए। आज है गाड़ी की सेकंड सर्विसिंग, तो वो कराने जा रहे हैं। मीनाक्षी नहीं आ रही है, हम अकेले जा रहे हैं। क्यों? चलिए। आप जी लो अपनी जिंदगी। ये तो क्या जिंदगी, कोई ऐश करने तो ना जा रहा, पार्टी करने। अगर वेट कर सकते हो तो फिर थोड़ा सा वेट कर दो, क्योंकि बस मुझे भी ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। लास्ट अरे टाइम चलो। हो चुकी है 9:30 बजे तक है, तो मैं होगी, मेरे को 9:30 बजे तक पहुँचना है। अरे हो जानी है, अगर आप हेल्प कर दो तो। हाय, मैं तैयार हो गई, वो भी 5 मिनट चैलेंज पूरा कर दिया मैंने। 5 मिनट का चैलेंज मैंने कंप्लीट करा। देखो हार गया ना, Cause not get late all time, हाँ सम टाइम होता है। तो अभी हम निकलते हैं, एसी तो बंद किया ही नहीं महान। सो बाकी चीज़ें आगे करते हैं, अब हम निकलते हैं। लाइट्स ऑफ। ये बंद हो रही कि वो हो रहा मौसम खराब? पता नहीं, समझ में नहीं आ रहा कि ये कैसी धुंध है। फिलहाल हम आ चुके हैं यामाहा के सर्विस सेंटर पे, और अब आगे की फॉर्मेलिटी यहाँ से पूरी की जाएगी। क्यों, क्या चल रहा है? पेपर। सर्विस सेंटर में हम बाइक को छोड़ा है और 11:30 और अभी हुआ है 9:45 या अराउंड हुआ है। तो तब तक अब हम भटकते रहेंगे रोड पे, इसके सिवा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। कोई कुछ खाने का देख लेते, ठीक है? कुछ खाने का लेट्स चेक आउट, देखते हैं कुछ खाने को मिलता है तो। सभी को घूमने के बाद अभी हम वेटिंग रूम पर वेट कर रहे हैं। टाइम कितना हो गया? 10:12 हो चुके हैं। अभी तो पूरा 1.5 घंटे बैठ के क्या करें आपको तो घर में टाइम लगा, तो सोचे आपसे यहीं पे बैठे तो चलो वेट करते हैं, तब तक कितना टाइम लगता है, निकलते हैं। अब हम निकलते हैं घर की तरफ, क्योंकि अभी हमारा काम यहाँ पे हो चुका है डन सर्विस का। और लास्ट टाइम वेदर की तो बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं मिल पाई, सब जगमगा गई है। तो चलो निकलने की तैयारी करते हैं, घर जाके मिलती हूँ आपसे। ये वहाँ से यहाँ पे हमारी एंट्री, एवरीथिंग इज ओके, सब ठीक है। हम पहुँच चुके हैं इस वक्त घर, और गर्मी मिटाते हुए रूह-अफ़ज़ा के साथ। और करीब 12 बज चुका है हमें वहाँ से आते आते। अब थोड़ा रेस्ट करते हैं, देन फिर लंच की तैयारी करते हैं। घूंघट में चांद होगा। कितना बदतमीज है यार ये। नहीं यार, तो मजे से इतना बढ़िया मैं खाना खा रही थी,
घूंघट पे चांदवा करके आज घूंघट के अंदर बैठे हुए थे करके यार डरा देते आप इतने गंदा यार आपको। दिन के खाने के रेस्ट के बाद अब मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूँ क्योंकि अब टाइम हो चला है चाय का। तो वहाँ से अभी सोए हुए हैं तो तब तक मेरी चाय वहाँ पे रेडी हो रही है। चाय रेडी होते ही है तो महाशय को उठाते हैं। सो महाशय आपका काम स्टार्ट हो गया। ये रही आपकी चाय। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। कितने बार गुड मॉर्निंग बोलोगे आप? जितने बार मिलते हैं। सो ये गुड मॉर्निंग मेरे लिए था या सब्सक्राइबर्स और जो सबके लिए गुड मॉर्निंग। हेलो गाइस, सो आज का व्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगले व्लॉग में। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए और इंस्टा में भी फॉलो करिए। इंस्टा की जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सो आप वहाँ से हमें फॉलो कर सकते हैं। और आज की दिनचर्या के बाद अब हम मिलते हैं आपसे कल के व्लॉग में। बाय बाय। So I'll keep waiting.